सब्सक्राइब करें स्मार्ट टेक मुकेश जी चैनल को और साथ में बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना ना भूलें ताकि ऐसे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश अपनी स्मार्ट टेक मुकेश चैनल पर आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपनी वीडियोस के लिए कैसे इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं और कहां से डाउनलोड करना है। बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा जो कि आजकल सभी लोग यूज करते हैं, चाहे वो आपका कॉमेडी चैनल हो, चाहे भूत प्रेत वाली जो भी आप बनाते हैं, डरावनी वीडियोस बनाते हैं, उसके लिए आपको इफेक्ट डाउनलोड करने पड़ते हैं। चाहे यूट्यूब चैनल हो या ब्लॉग हो, आपको इफेक्ट, साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड करना है, वहां मैं ऐसी जगह से बताने वाला हूं जहां से सभी लोग यूज करते हैं अपने साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके यूट्यूब वीडियोस के अंदर। तो कहां से डाउनलोड करेंगे, पूरी जानकारी के साथ अपने चैनल पर इस वीडियो में बताने वाला हूं। सो गाइस, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो गाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और साथ में नोटिफिकेशन का बेल दबाना ना भूले ताकि ऐसे ही हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, आपको सबसे पहले डाउनलोड करने से पहले बताना चाहूँगा दोस्तों, ये जो है मैं साउंड इफ़ेक्ट जो आपको बताने जा रहा हूँ, आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। चाहे वो आपकी किसी भी रिलेट कैटेगरी का चैनल हो, चाहे गेमिंग का हो, चाहे भूत वाली हो, चाहे कॉमेडी हो, चाहे फ़नी हो, जो भी वीडियो हो उसके लिए हमें बहुत बार जो है कुछ जो है पॉइंट जो है कॉमेडी के बीच में डालने पड़ते हैं इफ़ेक्ट, साउंड इफ़ेक्ट। तो उस साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में जाना है। क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर सर्च का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको सर्च करना है यूट्यूब लाइब्रेरी। यूट्यूब लाइब्रेरी डालकर आपको सर्च वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नज़र आएगा। अपने मोबाइल के डेस्कटॉप को आपको डेस्कटॉप मोड में करना है। आपको क्या करना है, 3 डॉट्स पे क्लिक कर लेना है। 3 डॉट्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे की तरफ आप आएंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डेस्कटॉप साइट, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये आपका फ़ोन जो है डेस्कटॉप साइट में हो जाएगा, बिल्कुल पीसी की तरह। तो आपको सिंपली सा इसको मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। आपको क्या करना है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो चलिए इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये आपको फाइनली जो है आपको यूट्यूब की लाइब्रेरी में ले जाएगा जहाँ से आप सभी प्रकार के साउंड इफ़ेक्ट जो है डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियोस में यूज़ कर सकते हैं। तो फाइनली जो है ये हमें YT स्टूडियो में ले आया है, क्योंकि यहीं से ही हमारा जो साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड होता है, बिल्कुल कॉपीराइट नहीं आता है, बिल्कुल फ्री है। आप यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये देखिए मैं जूम करके दिखा देता हूँ। मोनेटाइजेशन के नीचे ये जो चमकील की पेंसिल है इसके नीचे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ऑडियो लाइब्रेरी। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फ्री म्यूज़िक। तो मैं कुछ आपको म्यूज़िक जो है बजा के दिखाने वाला हूँ। तो चलिए मैं कुछ आपको दिखा देता हूँ। हाँ, ये चला के दिखाता हूँ। तो इस तरह से आप जो है इफ़ेक्ट यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। ये सब इफ़ेक्ट हैं, यहाँ पर प्ले करके दिखा रहा हूँ और इसमें मैं आपको डाउनलोड भी करके दिखाऊंगा कैसे डाउनलोड करना है। ये देख सकते हैं, ये साउंड इफ़ेक्ट है यहाँ पे। और अगर आप साउंड इफ़ेक्ट पे क्लिक करेंगे, अगर आपका अलग अलग कैटेगरी का है तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है साउंड इफ़ेक्ट पे। उसके बाद यहाँ पर 3 डॉट्स देख रहे हैं, यहाँ पर 3 डॉट्स पे आपको क्लिक करना है। ये वाला जो आप 3 डॉट्स दिख रहे हैं इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर 3 डॉट्स पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आपका जिस कैटेगरी का चैनल है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं नीचे लिखा आ रहा है ट्रैक टाइटल सर्च, पहले सर्च आ रहा है, फिर सेकंड ट्रैक टाइटल आ रहा है, थर्ड आ रहा है कैटेगरी
ड्यूरेशन आ रहा है। उसके बाद हम क्या करेंगे, हमें अलग अलग कैटेगरी के चाहिए चैनल के लिए, मतलब कि साउंड इफ़ेक्ट, तो हमें कैटेगरी वाले पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बहुत सारे यहाँ पर जो है आ चुके हैं इफ़ेक्ट जो है जिसके लिए आपको चाहिए। तो मैं ये भूत वाली आपको करके दिखाता हूँ। इस पर क्लिक कर लेना है। जो भी कैटेगरी का आपका चैनल है, स्पोर्ट्स है, टूल से रिलेटेड है, ऑफिस से रिलेटेड है, ह्यूमन वॉइस से रिलेटेड है, या कुछ भी आपको चाहिए, वाटर चाहिए, टूल्स चाहिए, जो भी आपको चाहिए, डूर्स की आवाज़ चाहिए, क्राउन, कार्टून, एनिमल्स, देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरी दी हुई है। यहाँ से आप जो है साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो भी आपको करना है उस पर टिक करके अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी इसके साउंड रहेंगे यहाँ से आप देख पा रहे हैं बहुत सारे जो है साउंड आ चुके हैं। तो चलिए मैं एक कोई प्ले करके दिखाता हूँ। तो आप देख पा रहे हैं, सेकंड वाला भी देखिए। तो ये सब साउंड इफ़ेक्ट है। ये देखिए मॉन्स्टर, ये वाला आपको चला के दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं बहुत ही यहाँ पर जो है साउंड इफ़ेक्ट आपको मिल जाते हैं। और इसको आपको डाउनलोड कैसे करना है आपको मैं ये दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन आ जाता है, जिसके ऊपर भी क्लिक करते हैं उसके ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद गाइस जो है आपकी ये फाइल जो है डाउनलोड होने लग जाएगी। फ़िलहाल जो आप देख सकते हैं नीचे मेरा डाउनलोड हो गया है। तो इसको मैं ओपन करके दिखाता हूँ प्ले करके। तो आप देख सकते हैं 20 सेकंड की जो है वॉइस है ये डाउनलोड हो चुकी है। तो इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से आप अपनी वीडियोस के लिए जो है यहाँ से साउंड इफ़ेक्ट को बिल्कुल फ्री में, कॉपीराइट नहीं आएगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ से आप डाउनलोड करके अपनी वीडियोस के ऊपर यूज़ कर सकते हैं और वीडियो में अपलोड भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप बहुत ही आसान तरीके से जो है अपनी साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट करके बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो गाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन का बेल दबाना ना भूलें, ताकि ऐसे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।